अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ब्यूटीफुल बिचेस में आपको वेलकम करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप और आपके बर्ड्स खैर खैर से होंगे। आज हमारे पास हबीब टीवी वाले आए हुए हैं, तो ये भी राउंड करें, तो मैं आज इनसे हमारी मुलाकात हो गई। इनसे मालूमात लेते हैं और मार्केट का पूरा पूछ लेते हैं कि मार्केट के क्या हालात हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या होगा? जी हम लोग सुबह आए थे यहाँ पे विजिट करने के लिए। तकरीबन हम लोग 8:30 बजे यहाँ पे पहुँच गए थे। तो तकरीबन हम लोगों ने आधे घंटे की वीडियो बनाई थी। उसके बाद पुलिस वाले आए और उन्होंने काफ़ी लोगों को भगाया इधर उधर ना, तो जिसकी वजह से ना काफ़ी जो है ना यहाँ के लोग जो सेल करने आते हैं, जो परचेज़ करने आते हैं बर्ड्स वगैरह, उनको थोड़ी सी परेशानी का सामना होता है। सही। तो यार हम कोशिश यही करेंगे कि यार कोशिश हर बंदे की ये होती है जो यूट्यूबर होता है कि यार जो उनके व्यूवर्स हैं वो उन तक एक अच्छी वीडियो बना के उनकी खिदमत में पेश करें, ताकि व्यूवर्स भी मुस्तफ़ीद हों ऐसे बड़ी बड़ी चीज़ों से, अच्छी अच्छी वीडियो से, और हमारा भी थोड़ा सा फ़ायदा हो। लेकिन यहाँ पे भी मैंने देखा कि लोग बहुत ज़्यादा घबराए हुए, बहुत ज़्यादा। तो अगर किसी से हम हम तो अपने व्यूवर्स के लिए काम करते हैं कि जो घरों में बैठे हुए, गर्मी बहुत ज़्यादा है, कि चलो यार वो घर पे बैठ के आसानी से मार्केट का वो देख लेते हैं कि रेट क्या चल रहे हैं, क्या है, क्या पोजीशन है। बाज़ औक़ात हम अगर वीडियो अपलोड करते हैं, लोग आ जाते हैं, माल वगैरह भी ले आते हैं, लेकिन ना कोई बर्ड्स आ रहा है, ना कोई माल आ रहा है। तो आपने अभी क्या राउंड किया? क्योंकि मैं तो अभी आया हूँ, तो लोगों के पास कुछ है अभी कि नहीं? यार असल में जो आपने बात की ना कि लोग कुछ वीडियो वगैरह बनाने नहीं देते, तो उनके ये उनके पर्सनल रीज़न होते हैं कि यार किसी का क्या मसला होता है, किसी का क्या मसला होता है, तो इस वजह से ना वो लोग वीडियो बनाने नहीं देते। तो बाकी मार्केट है लेकिन काफ़ी कम लगी हुई है आज, हमने जहाँ तक नोट किया है। अच्छा शाहिद भाई, मेरे चैनल के बारे में आपका क्या ख्याल है? जी आपका चैनल तो हमने देखा है, ब्यूटीफुल बर्ड्स के नाम से है, माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा काम करते हो आप। तो आपके जितने व्यूअर्स हैं उससे हमारी यही इल्तिमास है कि भाई हमारा भी चैनल है हबीब टीवी के नाम से, तो उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और माशाल्लाह से इस भाई को भी जो है ना पूरा भरपूर सपोर्ट कीजिएगा, और इनकी हर वीडियो को जो है ना लाइक कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो बस यही कहना चाहूँगा। मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हबीब टीवी वाले को जो शाहिद भाई हैं, तो इनके चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। शुक्रिया भाई। वालेकुम सलाम। नाम बताएं अपना। नाम अब्दुल है। अच्छा अब्दुल भाई, मार्केट का क्या रेट है? भाई मार्केट का रेट तो इस तरह ख़राब होया हुआ है, जैसा पुलिस वाले हर बंदे को तंग कर करके गाड़ी में बिठा रहे हो, उसके 500, 1000, 2000 वसूली कर रहे, और बंदे इस तरह माल दे के जा रहे, ज़्यादा कचरे के भाव में माल दे के जा रहे। अच्छा चलो इसका रेट बताओ, क्या रेट है ये? सर ये पीले वाले का जोड़ा है 3500 रुपये का, और ये बिल्लू का जोड़ा है 2000 रुपये का, ये वायलेट का जोड़ा है 2000 रुपये का। अच्छा ये अभी पट्टी है बड़े? ये ब्रीडिंग किए हुए, ये फर्स्ट ब्रीडिंग है, ये इसने 2 महीने ब्रीडिंग की हुई है। और बजरी क्या रेट है? बजरी ये मैं दे रहा हूँ 30 का दाना है, ये तकरीबन 600 रुपये का दाना है, और ये किंग बजरी है 400 रुपये में दे रहा हूँ। 400 रुपये। अपना फ़ोन नंबर शेयर अगर किसी को लेना हो तो? किसी को देना होगा नंबर ये 0332 300 8249। शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। क्या आपका नाम? फैज़ान नाम है भाई मेरा। हाँ फैज़ान भाई, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है, दुआएं आप सुनाएं। फैज़ान भाई मार्केट का क्या हाल है? मार्केट की पोजीशन तो बड़ी आउट है भाई, मार्केट तो लगने नहीं दे रहे हैं यहाँ पे तो। अच्छा ना लालू खेत में ना सदर में। फैज़ान भाई क्या क्या लेके आए हैं यार? भाई मैं येलो चेस्ट मार्केट लाया हूँ, लुटिनो लाया हूँ, लबर्ड है ग्रीन, और प्लस ब्लू वगैरह हैं, कुछ किंग बजरी है, नॉर्मल साइज़ की किंग जो होते हैं, और कुछ नॉर्मल बजरी हैं। अच्छा लुटिनो को क्या रेट चल रहा है? लुटिनो नॉर्मल जो मार्केट का रेट है भाई 2200 रुपये तक का चल रहा है। अच्छा। लेकिन मैं 2500 रुपये डिमांड कर रहा हूँ, ब्रीडर जोड़े ना मेरे। अच्छा। और येलो चेस्ट मार्केट है, मैं इनकी 7000 रुपये डिमांड कर रहा हूँ, लेकिन इनका नॉर्मल रेट 5,000 रुपये का जोड़ा है। अच्छा तो ये अभी ब्रीड कर चुके हैं? ये ब्रीड कर चुके हैं। अच्छा। ब्रीडर जोड़े हैं। अच्छा फिशर भी है मेरे ख्याल में? जी फिशर भी है, फिशर भी हैं, लबर्ड भी हैं। लबर्ड ग्रीन लबर्ड है, खच्चर में है। सही है। ये नॉर्मली जो 1000-1200 रुपये का जोड़ा चलता है यहाँ पे भी, और इतने का कोई लेगा तो मैं दे भी दूंगा इतने का। अच्छा और ये किंग साइज की जो है इसकी क्या रेट चल रही है? ये 500 रुपये पीस के हिसाब से मैं दे रहा हूँ भाई। अच्छा। ये अंडर साइज़ खिलाता है, किंग का होता है। अच्छा। क्रॉस ब्रीड। बाकी नॉर्मल बजरी है, ये 500 रुपये पेयर के हिसाब से दे रहा हूँ। और बजरी के क्या रेट है? 500 रुपये पेयर के हिसाब से दे रहा हूँ बजरी में। नहीं अच्छा ये बजरी? हाँ नॉर्मल बजरी। और ये 500 रुपये पर पीस, 1000 रुपये पेयर के साथ 1000 का जो है ना ये? जी जोड़ा दे रहा हूँ मैं। अच्छा हबीब भाई अपना फ़ोन नंबर शेयर करें किसी को लेना हो तो? 033 22 195 032। शुक्रिया भाई। ओके।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ शाहिद भाई, क्या हाल है? अल्लाह का करम है। अच्छा आप ये बताओ, मुर्गे के क्या रेट है? ये 5,000 रुपये सर। 5,000 रुपये जी। का। अच्छा ये कितने महीनों का है? ये है 6 महीने का। 6 महीने का। अच्छा अभी बच्चा ही है। अभी बच्चा है। अच्छा अपना फ़ोन नंबर शेयर करें किसी को लेना हो तो। 0347 2008973। शुक्रिया। भाईजान आपका नाम? अल्ताफ। अल्ताफ भाई, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। अच्छा पहाड़ी का रेट पता नहीं क्या रेट है इसका? रेट तो पता नहीं हमें भी यार, हम पाले हैं अच्छा पाला हुआ है, घर का। अच्छा तो ये मतलब टॉकिंग पे है कि नहीं? सॉरी, बात कर रहे हैं कि नहीं? जी, जी, जी। अच्छा टॉकिंग क्या बोलते हैं ये? ये बच्चों का नाम लेता है घर पे अच्छा, बस। और ये कितने महीने का है? ये तकरीबन 5 महीने का होगा, 5-6 महीने। 5 महीने। काटा वाटा तो नहीं है ना? अच्छा तो अभी आप कितना रेट बताओगे इसका? मैं 20 बताऊंगा उसका। 20 बताओ। 15 में लिया था मैं। अच्छा पता। तो ये अपना फ़ोन नंबर शेयर करें किसी को लेने हो तो आपसे डायरेक्ट कांटेक्ट करके दे दें। नहीं सर, नहीं सर। अच्छा फ़ोन नंबर नहीं है? नंबर नहीं। चलो सही, शुक्रिया। थैंक यू सर, थैंक यू। अमित भाई, वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है। तबीयत ठीक है? ठीक ठाक। अच्छा ये बताएं, पहाड़ी के बच्चे कितने का है? यार ये इसके तो 16 मांग रहे हैं, 16 तो 15.5 में दे देंगे। सही माशाल्लाह से अनकरीब सेल्फ फीड होने वाला है। सही। अभी कितने तो महीनों का है? ये भी तकरीबन 3 महीने का है। सही। तो अभी इस पे तो टाइम लगेगा ना? हाँ तकरीबन 1-2 महीने लगते हैं सेल्फ फीड में। अभी माशाल्लाह से खुद भुट्टा उट्टा रख रहे हैं, खा रहा है। और रात में जो ना हैंड फीड करा देते हैं, सुबह में और रात में। तो अब दिन घर में पर है कि नहीं? बस यही है? एक ये घर पे एक और पड़ा हुआ है, अच्छा। वो इससे बड़ा है। अच्छा वो अपना सेल्फ फ़ोन फीड नंबर शेयर है। करें किसी को लेना हो तो। 0345 8211 061। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम अली, कैसे हो? ज़ोर से बात करो। ठीक हो? अच्छा अली, क्या लेके आए हो? ये तोते हैं। तोते कौन से? ये लबर्ट है। रबर। अच्छा लेपर्ड की क्या रेट है? ये 2,000 रुपये का है। 2,000 रुपये। जी। अच्छा तो ये अभी पट्टे हैं या ब्रीड कर चुके हैं? ये पट्टे हैं। अभी पट्टे हैं। जी। अपना फ़ोन नंबर शेयर करें किसी को लेना हो तो। 314 45 391। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मोहम्मद अमजद। अनिल भाई, काला तीतर कितने का है? 15,000 रुपये का। 15,000 रुपये। अच्छा कोई कमी पेशी है इसमें कि नहीं? इसमें कमी पेशी भी नहीं है, बिल्कुल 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 अच्छा नहीं। ये बोलता हुआ है? ये बोलता हुआ है। अच्छा तो ये नर है क्या है, मेल फीमेल? ये मेल है। मेल है। सही। तो बिल्कुल कोई कमी पेशी नहीं इसमें? नहीं, बिल्कुल और ये है कितने महीनों का? ये है कोई 9 महीनों का है। अच्छा अपना फ़ोन नंबर शेयर करें अगर किसी को लेना हो तो। नंबर 0315 32 26 280। चलो सही, शुक्रिया। भाईजान आपका नाम? अल्ताफ। अच्छा भाई, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। अच्छा पहाड़ी का रेट पता नहीं क्या रेट है इसका? रेट तो पता नहीं हमें भी यार, हम पाले हैं अच्छा पाला हुआ है, घर का। अच्छा अच्छा तो ये मतलब टॉकिंग पे है कि नहीं? सॉरी, बात कर रहे हैं कि नहीं? जी, जी, जी। अच्छा टॉकिंग क्या बोलते हैं ये? ये बच्चों का नाम लेता है घर पे अच्छा, बस। और ये कितने महीने का है? ये तकरीबन 5 महीने का होगा, 5-6 महीने। 5 महीने। काटा वाटा तो नहीं है ना? अच्छा तो अभी आप कितना रेट बताओगे इसका? मैं 20 बताऊंगा उसका। 20 बताओ। 15 में लिया था मैं। अच्छा पता। तो ये अपना फ़ोन नंबर शेयर करें किसी को लेने हो तो आपसे डायरेक्ट कांटेक्ट करके दे दें। नहीं सर, नहीं सर। अच्छा फ़ोन नंबर नहीं है? नंबर नहीं। चलो सही, शुक्रिया। थैंक यू सर, थैंक यू। ये एक लेके आए हैं, इसके पास जो है ना एग्जीबिशन के हैं टीसीपी। रेट तो बड़े महंगे बता रहे, 12,000 रुपये पर पेयर। और रिडाई के ये क्रिस्टल के भी रेट बता रहे। इंटरव्यू तो खैर वो नहीं दे रहा, लेकिन ये माल मुझे बड़ा ज़बरदस्त लगा है, तो देखते हैं। ये मुर्गा है कितने? ये भी 2500 का लिए। हाँ। बेचना तो नहीं है? नहीं। ओके, अच्छा है माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा भाई कौन से कबूतर हैं? ये अभी फ़िलहाल कल सरे कबूतर है और कल दोवे कबूतर है। ये तो भाई के कबूतर है, भाई तुम्हें रेट बता देंगे क्या है। 6,000 की जोड़ी है, 3,000 की जोड़ी है, कलदू में है और कलसेरे की रामपुरी भी है इसमें। ये बड़े छोटे हैं? हाँ, ये कुछ फटे भी हैं, कुछ इसमें बड़े भी हैं। अच्छा सही है। अच्छा अपना फ़ोन नंबर है कि नहीं? नंबर यार मोबाइल नहीं रखता मैं। व्यूवर जैसे सदर बर्ड एम्प्रिक मार्केट का मैंने विज़िट किया और बड़े मुश्किल से मैंने यहाँ पे वीडियो बनवाई। मार्केट लगने नहीं दे रहे, बिल्कुल मार्केट ख़त्म होने वाली है। तो कोशिश करें कि अगले संडे को इंशाल्लाह हम अच्छी वीडियो बनाएं। तो तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।